रॉबर्ट क्रिक ने शक्ति के 48 नियम दिए। उसमें से पहला नियम है, कभी भी अपने वरिष्ठ व्यक्ति के पद से आगे निकलने की कोशिश मत करो। दूसरा, अपने इरादे को हमेशा छुपा कर रखो, किसी को मत बताओ। तीसरा, आवश्यकता से अधिक मत बोलो, जितनी आवश्यकता हो उतनी ही बोलो। चौथा, अपनी प्रतिष्ठा के लिए हमेशा संवेदनशील रहो, यानी